हेलो गाइस, मैं मुबारक जैन कार वर्कशॉप अलीगढ़ से। हमारे पास एक गाड़ी आई है मारुति स्विफ्ट डीज़ल 2014 का वेरिएंट है। और प्रॉब्लम ये हुई है कि गाड़ी खड़ी रही है 3-4 दिन और अब स्टार्ट नहीं हो रही इन द सेंस क्रैंक हो रहा है, इंजन घूम रहा है, बैटरी सही काम कर रही है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो हमने स्कैनर लगा के इसका रेल प्रेशर चेक किया और क्रैंक सेंसर के लिए इंजन रोटेशन चेक किया, सब प्रॉपर हो रहा है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। हाँ, रेल प्रेशर में हमें एक जो प्रॉब्लम सामने आई वो आई सबसे पहले कि मैक्सिमम जो रेल प्रेशर गया वो 267 गया, 267 psi, जो कि तकरीबन 17 से 18 बार होता है। लेकिन हमारा मिनिमम 200 बार जाना चाहिए रेल प्रेशर गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए। ठीक है, तो मैं दिखाता हूँ आपको। ये हमारी गाड़ी है। ठीक है, तो मैंने जैसे बताया कि रेल प्रेशर जो गया हमारा सिर्फ 267 psi गया। तो हमने यहाँ से इसका जो टंकी से पाइप आता है, ये आपका डीजल फिल्टर में, ठीक है, डीजल फिल्टर से पाइप फिर इसके हाई प्रेशर पंप में आता है। ये निकाल के देखा, चाबी लगाने पर भी डीजल नहीं आ रहा ऑन करने पे, और ना ही क्रैंक करने पे आ रहा। तो हमने सबसे पहले इसका डीजल फिल्टर खोल रहे हैं, क्योंकि डीजल फिल्टर की कंडीशन से हमें लग रहा है कि काफ़ी टाइम से डीजल फिल्टर चेंज नहीं हुआ है। देखते हैं, अगर डीजल फिल्टर तो अब डालना ही पड़ेगा। अगर डीजल फिल्टर डाल के प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो ठीक है, नहीं तो फिर आगे का प्रोसेस करना पड़ेगा, जिसमें कि हमें यहाँ से हमने इसका डीजल फिल्टर खोला, उसके बाद बैटरी लगा के स्विच ऑन ऑफ किया, इवन सेल्फ भी मारा, लेकिन डीजल पाइपों में नहीं आ रहा। इसमें जो है डीजल टंकी के अंदर समर मोटर होती है, फ्यूल मोटर होती है जो कि डीजल फेंकती है, वो नहीं आ रहा है। ठीक है, प्लस हमने जो डीजल फिल्टर खोला अभी, तो उसकी कंडीशन मैं आपको दिखाता हूँ। काफ़ी बुरी कंडीशन हो रखी है, देख सकते हैं आप लोग। लग रहा है कि 3-4 सर्विस से चेंज नहीं हुआ है ये। ठीक है, तो हाँ जी, तो हम लोग इसमें स्विफ्ट में लगे हुए हैं, डीजल इंजन है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। हमने देखा था, चेक किया था, तो यहाँ डीजल नहीं आ रहा था। ठीक है, और वहाँ हमने फ़िल्टर हटाया था इसका, ये रहा इसका फ़िल्टर, तो वहाँ भी डीजल नहीं आ रहा था मेन लाइन पे। ठीक है, और हमने इस प्रॉब्लम के चलते हुए ये सारी चीज़ें चेक करी कि इसकी वायरिंग यहाँ कहीं, अक्सर क्या होता है कि यहाँ से जो वायरिंग फ्यूल पंप पे जा रही होती है उसको चूहे काट देते हैं। ठीक है, अक्सर ये प्रॉब्लम आती है। लेकिन हम यहाँ तक पहुँचे, यहाँ पहुँच के जब हमने पूरी वायरिंग चेक करी है, तभी भी वायरिंग हमारी ठीक थी। और हमने यहाँ पे वोल्टेज चेक करे तो वोल्टेज नहीं आ रहे थे, इसका मतलब सप्लाई नहीं आ रही थी, इसमें सप्लाई नहीं आ रही थी। ठीक है, तो कहीं ना कहीं तो फॉल्ट है। और जब हमारी यहाँ वायरिंग ओके है तो हम फिर इस नतीजे पर पहुँचे कि हमारा जो ये फ्यूज़ बॉक्स है, यहाँ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। ठीक, तो ये जो, अगर हम इसके अकॉर्डिंग चलें, इसके मैप के अकॉर्डिंग, ठीक है, ढक्कन पे जो नक्शा दे रखा होता है, तो ये हमारी फ्यूल पंप रिले, ये हमारी स्टार्टर रिले। ठीक है, तो उस हिसाब से ये हो गई हमारी फ्यूल पंप रिले, ये हो गई स्टार्टर रिले। तो मैं फ्यूल पंप रिले निकाली, चेक करी, तो रिले ठीक थी, और डायरेक्ट हमने उसको सप्लाई दी तो यहाँ से फ्यूल आ गया। तो यानी कि फ्यूल सप्लाई हमारी ठीक है, जो कि हमारी फ्यूल मोटर तक गई है, फ्यूल पंप तक गई है, और फ्यूल पंप भी ठीक है जब यहाँ पर डीजल आ गया। तो फिर बात ये रह गई कि असल में प्रॉब्लम है कहाँ, जिससे कि इसको फ्यूल पंप रिले को सप्लाई नहीं मिल रही। तो फिर हमने, ये मेन रिले होती है इसकी, ये मेन रिले होती है 12 वोल्ट 40 एम्पेयर की 4 टांगों वाली बड़ी रिले होती है, ये निकाली, ये चेक करी, इसकी फेस से अगर हम जाएं इसके फेस पे तो हमें कुछ डाउट हुआ। फिर हमने इसमें वोल्टेज चेक करे कि यहाँ मैंने बैटरी हटा रखी है, आप लोग देख रहे हैं, बैटरी मैंने नीचे रखी हुई है। ठीक है, और एक वायर के ज़रिए मैंने यहाँ नेगेटिव और यहाँ पर पॉजिटिव दिया हुआ है। तो मैं जब यहाँ, तो हमने यहाँ बैटरी में नेगेटिव पॉजिटिव अभी लगाते हैं, और यहाँ हमने वायर जो है डायरेक्ट कर दिया है, ये हमारा नेगेटिव, ये हमारा पॉजिटिव। ठीक है, तो हम इस पर सप्लाई देते हैं। ठीक, ये नेगेटिव इस पर लगाएंगे बैटरी पर। ठीक है, चाबी ऑन करो।
देखिए डीजल आ गया, बंद कर दो, देखा आपने। तो हम इस नतीजे पर पहुँचे कि जो हमारी रिले है ये जब हम चाबी ऑन कर रहे हैं तो ये इसको देखें आप गौर से, इसको चिपका तो रही है, चिपका रही है इसको। मैंने चेक किया था चाबी ऑन करवा के, लेकिन दूसरी तरफ से, दूसरी टांग से सप्लाई जो निकलनी चाहिए वो सप्लाई निकल नहीं रही। तो हम इस रिले को चेंज करेंगे और अपना गाड़ी स्टार्ट करके देखेंगे, ठीक है। तो ये हम इसमें स्विफ्ट डिज़ायर डीजल में काम कर रहे थे। स्टार्टिंग की स्विफ्ट है खाली, स्टार्टिंग का इशू है इसमें। और जब हमने इसको डायग्नोस किया तो डीजल नहीं आ रहा था, ठीक है। तो हम इसके पूरे फ्यूज़ बॉक्स का जो है हमने अच्छे से डायग्नोस किया। तो ये जो होती है मेन फ्यूल पंप मोटर की रिले, इस तक सप्लाई नहीं आ रही थी, ठीक है। तो हमने पीछे से जब हम इसको डायग्नोस करते हुए पहुँचे तो इस पॉइंट पे पहुँचे कि इसकी जो सप्लाई आ रही है वो इन फ्यूज़ से आ रही है। और फिर हम जब फ्यूज़ चेक किए तो फ्यूज़ पर भी सप्लाई नहीं आ रही थी। फिर हमने डायग्नोस किया तो ये चीज़ हमारे सामने आई कि जो ये मेन रिले है, ये मेन रिले की एक फीड वायर है जो इन फ्यूज़ को सप्लाई दे रही है, और फिर इन फ्यूज़ से इन रिलों को सप्लाई आ रही है, ठीक है। तो हम ये जो हमारी रिले है ये निकली थी इसमें से GM की, और ये मेड इन पुर्तगाल टाइको इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इस रिले को हम, जो एक इलेक्ट्रॉनिक शॉप है जहाँ पुराना सामान मिल जाता है कार के पार्ट्स का, तो हम वहाँ लेके गए तो उन्होंने चेक करा, वो बोले रिले ठीक है। लेकिन फिर भी हम एक ये स्पेयर रिले लाए और ये हमने लगाया। तो अब हम चेक करते हैं क्या मामला बनता है। लेकिन स्पेयर, जब उन्होंने कहा कि ये रिले ठीक है, तो मेरे मन में एक बात आई कि कई बार चीज़ जो है टेस्टिंग में तो सही शो करती है, लेकिन जब वो प्रॉपर अपनी वर्किंग कंडीशन में आती है तब उस पर जब लोड पड़ता है तब वो कैसा काम कर रही है वो डिपेंड करता है चीज़ पे। मान लीजिए इसको हमने टेस्ट किया, टेस्टिंग में तो हम ज़्यादा से ज़्यादा इस पर एक टेस्टर लगा के ही चेक करेंगे जिससे कि लोड कितना पड़ा, एक मामूली सी टेस्ट लाइट का। लेकिन जब ये गाड़ी में लग रही है, तो इसका पूरा लोड पड़ रहा है इस पर इंस्ट्रूमेंट्स का, ठीक है। तो हमने ये रिले लगाई है, पुरानी लाएँ है टाटा की, पुरानी लाएँ, लेकिन अब चेक करते हैं कि डीजल आता है या नहीं, ठीक है। चाबी ऑन करो एक बार, ये देखिए डीजल आ गया, बंद कर दो, देखा आपने डीजल आ गया। यानी कि हमारा काम तकरीबन बन गया है। हम इसको अच्छे से जो चीज़ें खुली हुई हैं, अनपैक हो रखी हैं, उसको पैक करते हैं। उसके बाद गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं देखते हैं, ठीक है। रिले चेंज की हमने आपको दिखाया था और डीजल भी आ गया था। सारी फिटिंग लगा के कंप्लीट कर दी हमने। देखिए गाड़ी आप बढ़िया स्टार्ट है, एकदम बढ़िया साउंड है, ठीक है। ओके।